नमस्कार AaiNatuniHandisala को आपण मानकु पुणी थरे स्वागत। आज आम बनेबा माटी हांडी रे चिकेन। देखते आज से नहीं जाइए टे माटी हांडी से पुसी चुली रे आमर रोसई हम आठी चिकेन रखाई माटी हांडी चिकेन कराहब आई माई समस्ते मिसिकी करेंगे केमी कौन प्रस्तुत करा समस्त तो करते आम केमी कर वीडियो को संपूर्ण देखा अनुरोध रहा। वीडियो टी देखा पूर्व चैनल नुआ थे नहीं सब्सक्राइब कर सदा बेल आइकन प्रेस कर दिए नुआ वीडियो नोटिफिकेशन पाई आपको बहुत मात्रा फ्रेंड और रेटू के साथ शेयर करूँ। चलते और डेन कर आज सुंदर रेसिपी को स्टार्ट करवा। ये आम ए चिकेन टाक रांधापी देखो शिଳରେ मसलाटा को बाटा से शिल को परिष्कार भाव में धोई नहींचु आ मसला बाटापी नहींचु माने चोपा छड़े रसुण आ अदा। चलते शिल दबा शिल बटा बहुत भल टेस्ट आसे आम शिल बाटिकी नहींचु पार्टी शिल बटा भी निहाती भल लगे चिकेन हो कि मटन सब टेस्ट लगे। रसुण देले देदेबा अदा आईपटे रखिए टे गोटा जीरा से बाटिदेबा खिला लंकाटे राग अनुसार एटार आप देवे बहुत बढ़िया लगे। एबे बाटिबा प्रथम रसुण अदा को छेची देवे छेचीदे कौन आम सहज हम बाटा छेचिक मसला को बाटिया। ये देखो पूरा अधा आधी आमर मसला एवं बटा बटी सरला अधा अधा चिकन भी अधा आधी हो आसला दर दर हो बाटे। ये देखो सांग मैंने पूरा भल भाव में मसलाटी पेस्ट हो आसला आम टिके दर दर रखू भल टेस्ट आसो। चलतु आपको गोटे जगह को बाहर करनवा आउ प्रथम मसलाटा बातले एवं चलते चिकेन टाक रोसे करवा भल भाव परिष्कार। चलतु बाहर करना मसलाटा को ये देखो आमर चुली तो ये निआ धरला। चलतु एबे बसई नवा हांडी जेहेतु आम हांडी चिकेन करवा। चलो हांडी बसई प्रथम आम सोरिष तेल देदेबा हांडी रे भल टे टेस्ट लगे सोरिष तेल देदेबा। तेल तो देदेले एमती टे बुले देले जहाँफल कि हांडी आम जो रांधिबा चारिआडे तेलटा आम स्प्रेड हो सुंदर भाव में खसिबो तेलटा भल भाव हाँ से तेलटा भल भाव बुले देले देखो सोरिष तेल टे गरम होगा छाड़िया। एटा आमर तेल भी आमर गरम है सारे। चलते आम गोटा मसला तेजपत्र डालचीनी गोलमरीच और गुजुराती और लवंग रखी से देदेले। एबे आम दबा ये पियाज पियाज को जो काटिक रखीचे चलते ये दबा पियाजटा मेल्ट होगापी पियाज टे लुण पकेगा लुण पकईदे पियाजटा भल भाव मेल्ट हो। चलो लुण एवं देदेले भल भाव भाजीदेवा। एबे हमर पियाज देखो मेल्ट हो आसला टे आम देदेले काश्मीर चिली एबे फ्राए करनबा आमर पियाजटा भल भाव में कलरटा बाहर मोट राग अनुसार भी लंका आड करी कलर पे काश्मीर चिली आड कर दे। एबे आमर से पानी देदेबा जेहतु पियाज पड़गला कलरटा पानीटा देदेले देखो केते सुंदर कलरटे एमती आसी पूरा रेड रेड होमती कलरटा सुंदर भाव में बाहर जो पियाज भाजिला बेले सब आम कलर को आड करदे काश्मीर चिली को देदेबा। आप चाहिए आड करेंगे स्किप करेंगे। चलते आम पहला पियाज को भल भाव टिके हल्का एवं भाजी नवा। ये देखो आम जो पेस्ट को बन के रखी मसला को बाटिक शिल चलते ए मसलाटा को आड करवा। एबे से मसला को टिके जेहेतु लगी मसला पानीटा भी आम रखी शिलू छाणिकी चलते तक टिके देकी हल्का आम भल भाव मसलाटा को ये कसवा। ये मांसटा को जिते आम मसलाटा बेस्ट बन मांसटा ये भल लगे ये मसलाटा को भल भाव कसवा। प्याज सहित देखो सुंदर देखा कलर टी आम मसलाटा को कषि ना टे घोड़े घोड़े। एबे आम से गुंड मसला आड करदेबा। ये धनिया पाउडर टे दबा जीरा तो आम बाटी देथिले धनिया बाटिले भल लगे आम पाखे अवेलेबल नथिला गुंड मसला नहीं। एबे आम से आड करनबा कस्तूरी मेथी टिके ये आमर देदेले कस्तूरी मेथी को आउ टिके हल्का हल्का पानी देकी चलतु कषि नवा। मुझे एपटे फिल कर जो बास्नाटा हो आम शिଳରେ बटा है टेस्टा एमती पूरा बास्नार ही जना पड़े के टेस्ट लगे। देखो मसला तो कलरटा भी देखो के सुंदर भाव में कलर आसला माटी हांडी चलते भल भाव कषिया। मसलाटी भल भाव में कषि आसला चलते ए चिकेन को से पकई नवा। चिकेन को आड करदे मसला सहित चिकेन को भल भाव में मांसर पानीटा बाहर भल भाव में कषि टोटाली पानी दबानी सुंदर भाव चलते भल भाव में मांसटा जिते कषिया मसला टेस्ट बाहर
भल भाव में पानी बाहर जब पानी बाहर पानी बाहर लागे भल भाव तो कषि ना पानी बाहर तो घोड़े देगा पानी बाहर सारा पुणी कषा चलते एवं ढाकुणटा को घोड़े देवा ये आमर टे पानी बाहर सारे एवं आम से टमाट को आड करदे चलो ये देखो आलू की भी बड़ बड़ साइज चिकेन पे काटी रखी चलो ताको देदेले देखु सांग मैंने चिकेन आमर पानी भी बाहरी आसिला बहुत सुंदर भाव में टोटाली पानी ऐड करने एमती देखु चिकेन रू पानी बाहरी गला एमती भल भाव में पाटा मलांगे चिकेन कषि आगु प्रथम लुण हलदी मैरिनेट करके रखीदे से लुण हलदी पड़नी एक पानी बाहर की पानी फुटुची एवं आम ए चिकेन मसला ऐड करवा आम जेहेतु चिकेन मसला ऐड करनथिले एबे आम ऐड करदेले चलतु भल भाव में चिकेन रो सुंदर भाव में पानी तो आसला मसला भी ऐड करदेले भल भाव में टे मिसई ना मसला सहित आमर पानी देखु चिकेन सुंदर भाव में माने मई आसला एबे आम से पानी ऐड करिया मुझे पानी ऐड करने गरम पानी कर रही आउ ठंडा पानी देवेनि टेस्ट भांगी था गरम गरम पानी देवे उषुम थी भल टेस्ट आसो गरम पानी दबा एबे आमे से गरम पानी ऐड करियो एठी मु टेस्ट भल आसे बोली गरम पानी करके रखी आगुआ ताकू देदेले आको एबे भल भाव में फुटिया को छाड़िया जेहेतु मांसटा आमर अधा अधी सीझे अधा अधी सीझिब एठे तो चलते भल भाव में फुटिया को छाड़िया एठी देखंतु आमर चिकेनटा केते सुंदर भाव में आमर फुटी आसला पूरा चिकेनटा रेडी है कि फुटुची पूरा टक टक टकमक होगी एमती ही पूरा रेडी तो हो गलानी जाल भी देखो आम काढ़ी देजु केते सुंदर भाव में एमती फुटुची एबे आम लास्ट टे धनिया पत्र ऐड करदे यहीटा गलानी धनिया पत्र पकईदे ये तो आम धनिया पत्र भी पकईदे ऊपर लास्ट को टे डालचीन पाउडर पकेबा एबे आम लास्ट गुजुराती टिके छेचिकी रखीचु टिके भल लगे स्मेलटा भी भल बास्नाटा भी हम लास्ट टे छेचिकी पकईदे एबे आम रेडी होला माटी हांडी चिकेन एबे आम तो सब पकई नेले घाटी नवा आ किसी समय पे टिके घोड़े न जहाँ बास्नाटा भल भाव में कभर हो भल लगे चलो कभर करना ताको ये देखु सांग मैंने एबे आमर रेडी है माटी हांडी चिकेन देखो केते सुंदर देखा आमर माटी हांडी चिकेन टे एमती ही जो टिप्स सहित आउ सब ट्रिक्स सहित कहलु एमती निहाती करिए एठी मु पतला कि एति मोटा रखी बेसी झोल करें टेस्ट टे मोटा रहिले चिकेन बहुत भल लगे एमती ही सहित फॉलो करके माटी हांडी चिकेन एमती बनातु आ केमती कौन लगिला आम हांडीसाल रोसईटी मत कमेंट माध्यम शेयर करेंगे आपको भात रे खाई पारे कि रुटी रे हो जो थे खाइए बहुत बढ़िया लगे मुढ़ी भी खाई पारे निहाती बनातु खाते एंजॉय करूँ केमती लगे बन सारा कमेंट माध्यम शेयर करेंगे आशा करुँच आज माटी हांडी चिकेन रोसईटी आपको निहाती भल लगी वीडियो भल लगी लाइक और शेयर कर चैनल को नहीं सब्सक्राइब करदे आज ये पुणी देखा नुआ रेसिपी सहित रही नमस्कार जय जगन्नाथ धन्यवाद।